अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज आप लोगों को बताने वाले हैं कि नाक बह रही हो या खांसी रुक ना रही हो, सर्दियों में सिर्फ 1 चम्मच ज़ीरा खाने के वो कमालात जान लें जो आपको कोई भी नहीं बताया। ज़ीरा कदीम ज़माने से बरसगीर व पाक हिंद में मसाले के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। हकीम इसे दवाइयों के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं और अलबत्ता मगरिब में होने वाले जदीद तहकीकात से ज़ाहिर हो चुका है कि मसाले की बहुत अहमियत है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। ज़ीरे में आयरन, एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियात मौजूद होती हैं। विटामिन ई, विटामिन ए, विटामिन सी की बड़ी मिकदार पाई जाती है। इसके अलावा विटामिन बी, थायमर, फाइबर्स और नियासिन भी मौजूद होते हैं नज़ला, ज़ुकाम और सर्दी के लिए। इस आम मर्ज से छुटकारा हासिल करने के लिए तो ज़ीरे की चाय पीना दिन में एक बार मामूल बना लें। ये चाय आपको सर्दी के असरार, नज़ला, ज़ुकाम से बचाएगी। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच ज़ीरा डालकर कुछ देर तक पकाएं। चाय तो अदरक और दालचीनी का टुकड़ा भी डाल लें और शहद मिलाकर पी लें। वज़न में कमी के लिए ज़ीरे का इस्तेमाल, अगर सर्दियों में हलवा ज़्यादा खा लें तो फिर भी ज़ीरा काम आ सकता है। नीम गर्म पानी के साथ चंद दाने ज़ीरे के मिलाकर पिए जाएं तो चर्बी तेज़ी से पिघलने लगती है। दांतों में दर्द के लिए, दांतों में दर्द की तकलीफ़ महसूस हो तो ज़ीरे का कावा बनाकर कुल्लियाँ करें, थोड़ी देर में दर्द में आराम आ जाएगा। ज़ीरा ब्लड प्रेशर और ज़ियादतीस के मराज में मुफीद है, मगर इसका इस्तेमाल इत्तदाल में करें और मरीज़ एक चुटकी से ज़ायद हरगिज़ इसको इस्तेमाल ना करें। हाजमा बेहतर करने के लिए, उल्टी, मतली या मैदे में तेज़ाबियत महसूस हो तो ज़ीरे को दही में मिलाकर खाएं। ये निज़ाम हाजमा तेज़ करेगा और तबीयत फौरी तौर पर हल्की कर देगा। इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, दूसरों तक लाजमी शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।